हेलो, नमस्कार दोस्तों। एसएससी की तरफ से CHSL 2019 रिक्रूटमेंट का जो आपका टाइपिंग टेस्ट हुआ था, उस टेस्ट का रिजल्ट आ गया है। अब इन सभी कैंडिडेट्स को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा। इस टाइपिंग टेस्ट में टोटल 13,088 कैंडिडेट ने क्वालिफाई किया है। आप कैटेगरी वाइज इनकी कट ऑफ देख सकते हैं। इसमें आप अपना टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट देख सकते हैं। इसमें दोस्तों आप अपना रिजल्ट 9 मार्च 2022 से 31 मार्च 2022 तक अपनी रजिस्टर्ड आईडी और पासवर्ड के द्वारा चेक कर सकते हैं। ये नोटिस दोस्तों 28 फरवरी को आया है। मैं वीडियो थोड़ा सा लेट बना रहा हूँ क्योंकि दोस्तों माफ़ी चाहता हूँ, किसी काम की वजह से बाहर था। इस वजह से मैं आपको ये नोटिस थोड़ा सा लेट बता रहा हूँ। इस नोटिस का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आप लिंक पर जाकर नोटिस डाउनलोड कर सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दूं दोस्तों, इस चैनल पर आपको गवर्नमेंट जॉब की ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन दी जाती है। अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगती है तो आप चैनल को लाइक और शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों।